ये है साउथ इंडियन स्टेट तमिलनाडु का नागरकोइल सिटी। ये है नागरकोइल जंक्शन की लोकेशन। नागरकोइल जंक्शन का एंट्रेंस गेट, जिसको साउथ में नागरकोविल भी बोलते हैं। और नागरकोइल जंक्शन के ब्रिज से ये क्या खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलता है। कभी मौका मिले तो यहाँ ज़रूर आना। इन वादियों में एक अलग ही नज़ारा देखने को मिलता है। जंक्शन के सामने जस्ट सामने बहुत खूबसूरत हिल्स देखने को मिलती हैं।